शैम्पू से तैयार होने वाली एक ऐसी किचन टिप जो सिर्फ मात्र 5 रुपए में आपके बनके तैयार हो जाएगी। ये किचन टिप बहुत ज़्यादा सस्ती है और एक शैम्पू बेचने वाले ने मुझे इस किचन टिप के बारे में बताया। जिस दिन से उसने मुझे इस किचन टिप के बारे में बताया उस दिन से मेरे घर वाले विश्वास तक नहीं कर पा कि इस टिप से उनके कई घर के पैसे बचेंगे। लेकिन इस टिप को शुरुआत करने से पहले आप मुझे ये ज़रूर बताएं कि आप दुनिया के कौन से कोने से ये वीडियो देख रहे हैं ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूँ। पिछला थैंक्स जाता है युवराज जी को फरीदाबाद से और रमेश जी को देहरादून से। तो इसके लिए दोस्तों हमने कुछ शैम्पू के पाउच ले लेनी है। मात्र 5 रुपए के शैम्पू के पाउच और इतना ज्यादा इसका बेहतर रिजल्ट आप देख के दंग रह जाने वाले हैं। तो आपने देखा कि हमने कैसे शैम्पू के कुछ पाउच ले लेने हैं। साथ ही में इस किचन टिप के हमें सिर्फ 1 चम्मच चीनी का इस्तेमाल करना होगा। जो हमारे घर पे आसानी से चीनी मिल जाती है, बस उसी चीनी को लेना है, एकदम क्रिस्टल फॉर्म में जो होती है। और सिर्फ इसका 1 ही चम्मच इस हमारी किचन टिप में काम आने वाला है। ध्यान रखिए जो है चीनी वो एकदम साफ सुथरी और बढ़िया